ओके, हेलो एंड वेलकम टू स्टडी एमी। एंड आज हम डिस्कस करने वाले हैं आर्क वेल्डिंग प्रोसेस। और आर्क वेल्डिंग प्रोसेस में सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम टिग वेल्डिंग को, जिसको टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग भी कहते हैं। तो टिग वेल्डिंग में हम सब कुछ डिस्कस करेंगे कि सबसे पहले इसमें क्या क्या पैरामीटर्स इसको अफेक्ट करेंगे, क्या क्या चीज़ें इसमें हैं। तो चलिए देखते हैं। तो इसको गैस सिल्डेड टंगस्टन वेल्डिंग भी कहते हैं, गटाव वेल्डिंग। तो टिग वेल्डिंग में जो इलेक्ट्रोड हम यूज़ करते हैं वो बेसिकली टंगस्टन का होता है, और ये नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है। मतलब कि ये जब हम इसको वेल्डिंग कर रहे होंगे तो ये कंज्यूम नहीं होगा। और सील्डेड गैस का मतलब जब हम इसमें वेल्डिंग परफॉर्म कर रहे होंगे तो बेसिकली हम आर्गन और हीलियम या इनके मिक्सचर का यूज़ करते हैं ताकि हम वेल्ड पूल को प्रोटेक्ट कर सके एयर कंटेमिनेशन से, और एनवायरनमेंट में जो अदर गैसेस होती हैं ताकि इसमें वेल्ड पूल के अंदर जाके इसको अफेक्ट ना करे। तो इसके अगर अरेंजमेंट की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले इलेक्ट्रोड होल्डर लगा हुआ है, और इस इलेक्ट्रोड होल्डर में बेसिकली एक साइड पैसेज बना हुआ है इस तरीके से। ये जो बीच में आप होल्डर देख रहे हैं तो बीच में तो एक टंगस्टन का इलेक्ट्रोड गया हुआ है। बीच में ये जो है, ये जो सेंटर वाला पार्ट है, यहाँ से टंगस्टन इलेक्ट्रोड गया हुआ है, और जो साइड में है जो पैसेज बना हुआ है वो जो है गैस पैसेज है, जहाँ से बेसिकली इनर्ट गैस सप्लाई करते हैं ताकि वेल्ड पूल को प्रोटेक्ट कर सकें हम यहाँ पे। तो यहाँ पे बेसिकली टंगस्टन का जो इलेक्ट्रोड है हमारा, ये एक टर्मिनल से जुड़ा हुआ है पावर सोर्स से, और जो दूसरा टर्मिनल है पावर सोर्स का वो जुड़ा हुआ है बेसिकली वर्क पीस से। तो एक टर्मिनल जो है टंगस्टन इलेक्ट्रोड का वो पावर सोर्स से जुड़ा हुआ है, और जो दूसरा टर्मिनल है वो वर्क पीस से जुड़ा हुआ है। हम वेल्डिंग करने के लिए डीसी सोर्स का भी यूज़ कर सकते हैं और एसी सोर्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि हमको पेनिट्रेशन कैसे कितना चाहिए और हम किस तरीके की वेल्डिंग कर रहे हैं। तो अगर हम डीसी सोर्स का यूज़ करते हैं तो हमको पोलैरिटी का ख्याल रखना पड़ता है। तो पोलैरिटी इन द सेंस कि अगर हमको वर्कपीस पे ज़्यादा हीट चाहिए तो हम स्ट्रेट पोलैरिटी का यूज़ करेंगे, और अगर हमको इलेक्ट्रोड पे ज़्यादा हीट चाहिए तो हम रिवर्स पोलैरिटी का हीट यूज़ करेंगे। तो अगर ये मान लिया जाए ये हमारा इलेक्ट्रोड है और ये जो है बेसिकली वर्कपीस है, तो अगर जब हम स्ट्रेट पोलैरिटी का जब हम यूज़ करेंगे तो स्ट्रेट पोलैरिटी में बेसिकली करते क्या हैं कि जो इलेक्ट्रोड है हमारा उसको हम नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, और जो वर्कपीस है उसको हम पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे। तो 1/3 हीट जो है वो इलेक्ट्रोड पे जनरेट होगी, और 2/3 हीट जो है वो वर्कपीस पे जनरेट होगी। तो स्ट्रेट पोलैरिटी में हम लोग क्या कर सकते हैं, ज़्यादा हीट ऑब्टेन कर पाते हैं वर्कपीस पे, इसलिए जो है डीप पेनिट्रेशन होता है, या हम कहें कि पेनिट्रेशन ज़्यादा गहराई तक होता है, और वेल्ड पूल जो है वो बड़ा मिलता है, और हायर मेल्टिंग पॉइंट मटेरियल्स को आसानी से हम लोग वेल्ड कर सकते हैं। और रिवर्स पोलैरिटी की अगर बात करें तो इसका जस्ट अपोजिट, रिवर्स पोलैरिटी में जो इलेक्ट्रोड है वो उसको पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं, और जो वर्कपीस है उसको नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं। तो इसका जस्ट अपोजिट 2/3 हीट जो है वो इलेक्ट्रोड पे जनरेट होता है, और 1/3 हीट वर्कपीस पे जनरेट होता है। और क्योंकि हम टिग वेल्डिंग में नॉन कंज्यूमेबल टंगस्टन का इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं, तो हमको ज़्यादा हीट जनरेट करवाना होता है वर्कपीस पे, इसलिए हम रिवर्स पोलैरिटी का यूज़ नहीं करते हैं किसमें, टिग वेल्डिंग के केस में। और हम यहाँ पे जो यूज़ करते हैं वो करते हैं स्ट्रेट पोलैरिटी का यूज़ करते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हीट जो है वर्कपीस पे जनरेट कराई जा सके। हम एसी सोर्स का भी यूज़ कर सकते हैं वेल्डिंग करने के लिए। तो एसी सोर्स का जब हम यूज़ करते हैं तो पोलैरिटीज़ जो है अल्टरनेट चेंज होती रहती हैं, वर्कपीस की भी और इलेक्ट्रोड की भी, एक बार पॉजिटिव एक बार नेगेटिव दोनों में ही। और जिसके कारण जो है हीट जो जनरेट होती है वो इलेक्ट्रोड और वर्कपीस पे एक बराबर होती है, मतलब दोनों में बराबर जनरेट होगी। और इसमें कैथोडिक क्लीनिंग भी होती है, इसलिए जो है हम इसको एल्यूमिनियम के वेल्डिंग के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि एल्यूमिनियम का जो ऑक्साइड टेम्परेचर होता है वो बेसिकली 2800 से
3300 के बीच डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में होता है। तो इसीलिए जो है के लिए एल्यूमिनियम की वेल्डिंग में यूज़ करते हैं ताकि कैथोडिक क्लीनिंग से ऑक्साइड लेयर को हम साफ़ कर सकें। तो बेसिकली ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स टिग वेल्डिंग के रिगार्डिंग। तो हम इसमें नॉन कंज्यूमेबल टंगस्टन इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं। अगर हमको फिलर मटेरियल देना है तो हम बाहर से प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि जो टंगस्टन का इलेक्ट्रोड है वो कंज्यूम तो होगा नहीं, इसलिए हम बाहर से फिलर मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। इसमें सील्डिंग गैसेस का यूज़ करते हैं, आर्गन, हीलियम। मेनली हम आर्गन का यूज़ करते हैं जो कि हमारे वेल्ड पूल को प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट, जनरली स्ट्रेट पोलैरिटी यूज़ करते हैं हम लोग, जैसा कि हमने डिस्कस किया, और जिसमें इलेक्ट्रोड नेगेटिव होगा और वर्क पीस जो है वो पॉजिटिव होगा। यहाँ पे ये वर्क पीस होगा, कैथोड नहीं होगा। 2/3 हीट जो है वर्क पीस पे जनरेट होगा और 1/3 हीट जो है इलेक्ट्रोड पे जनरेट होगा। अब हम टेक्निक्स की बात करते हैं कि इसको हम वेल्ड कैसे करते हैं। तो आर्क लेंथ, जब हम एसी वेल्डिंग का यूज़ करते हैं तो जो आर्क लेंथ होती है वो जो इलेक्ट्रोड का डायमीटर होता है उसके लगभग बराबर होती है जो आर्क लेंथ होती है। और जब हम डीसी वेल्डिंग का यूज़ करते हैं तो जो आर्क लेंथ होती है वो इलेक्ट्रोड डायमीटर से बहुत कम होती है। इसलिए जो है स्पैटर, जो वेल्ड स्पैटर होता है वो डीसी वेल्डिंग में होने की ज़्यादा उसकी प्रोबेबिलिटी रहती है। अगर हम इसके वेल्डिंग टेक्निक की बात करें कि वेल्डिंग करना कैसे है, तो जो हमारा फिलर रॉड है और जो वेल्डिंग टॉर्च है उसको प्रोग्रेसिवली एक साथ लेके चलते हैं ताकि जो वेल्ड है वो स्मूथली हो सके, और कंटिन्यूसली जो है वो सील्डिंग गैस भी उसको हम प्रोवाइड करते रहते हैं ताकि वो एटमॉस्फेरिक एयर के कंटेमिनेशन में ना आए और जो है वेल्ड हमारा अच्छे से हो सके। और जब वेल्डिंग हो जाती है उसके बाद भी हम लोग सील्डिंग गैस को प्रोवाइड करते रहते हैं ताकि जो है जब तक मेटल सॉलिडिफाई ना हो जाए तब तक उसमें कोई भी एयर कंटेमिनेशन या अदर एटमॉस्फेरिक गैस उसके अंदर एंटर ना हो और हमारा वेल्ड जो है अच्छे से हो सके। तो बेसिकली हम लोग सील्डिंग गैस में आर्गन का यूज़ कर सकते हैं, हीलियम का यूज़ कर सकते हैं, या उसके मिक्सचर का भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों तीनों में से कोई भी यूज़ हम लोग कर सकते हैं। और कुछ फ़ायदे जो हैं आर्गन को यूज़ करने के, कि आर्क स्टार्टिंग अच्छी होती है, गुड क्लीनिंग एक्शन, आर्क स्टेबिलिटी अच्छी होती है। और हीलियम की बात करें अगर, तो कुछ फ़ायदे जैसे अगर फास्ट वेल्डिंग करनी है तो हीलियम का यूज़ कर सकते हैं। पेनिट्रेशन ज़्यादा है तब भी हीलियम का यूज़ कर सकते हैं। तो इसका क्लीनिंग एक्शन कम होता है। तो इस तरीके से जो है कुछ फ़ायदे और नुकसान है दोनों ही आर्गन और हीलियम के। और बेसिकली हम ज़्यादातर इसके मिक्सचर का यूज़ कर लेते हैं जो मॉडर्न वेल्डिंग टेक्निक्स हैं उसमें। एडवांटेजेस की बात करें तो मेटल्स के और उसके अलॉयस, मेनली एल्यूमिनियम और उसके अलॉयस का वेल्डिंग के लिए हम लोग यूज़ करते हैं एरोस्पेस एप्लीकेशन या मशीनरी को बनाने में। हाई क्वालिटी एंड प्रिसीजन वेल्डिंग, स्पार्क और वेल्ड स्पैटर कम होता है अगर हम एसी वेल्डिंग का यूज़ करें। बेसिकली डीसी में भी हम लोग कम कर सकते हैं अगर कुछ टैब इन या टैब आउट्स लगाए जाए। और फ्लक्स या स्लैग इसमें नहीं होता क्योंकि हम लोग बेसिकली नॉन कंज्यूमेबल टंगस्टन इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं, और स्मोक्स और फ्यूम्स कम होती हैं बेसिकली। कुछ डिसएडवांटेजेस, जो डिपोजिशन रेट होगा वो कम होगा क्योंकि नॉन कंज्यूमेबल टंगस्टन इलेक्ट्रोड है, फिलर मटेरियल बाहर से देना पड़ता है, इसलिए डिपोजिशन रेट्स कम होती हैं। गुड हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन रिक्वायर्ड, मतलब स्किल्ड लेबर चाहिए होगा। यूवी रेज निकलती हैं इसमें से जो स्पार्क होता है हमारा, इसलिए जो है आँखों को हानि पहुंचा सकता है। और जो ट्रैवल स्पीड होती है वेल्डिंग की वो स्लोअर होती है। कुछ सेफ्टीज़ की बात करें तो वेल्डिंग के दौरान कुछ हमको सेफ्टी रखनी पड़ती है, जैसे कि जो इलेक्ट्रिक स्पार्क होता है वो बेसिकली, जैसे कि मैंने बताया, यूवी रेज उसमें से निकलती हैं तो आँखों को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए जो है ऑलवेज वियर ड्राई इंसुलेटिंग ग्लव्स पहनने चाहिए। इंसुलेट योरसेल्फ फ्रॉम वर्क एंड ग्राउंड ताकि करंट ना लगे। एंड इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें को हमें सिक्योरिटी रखनी पड़ती है, सेफ्टी रखनी पड़ती है। जैसे फ्यूम्स एंड गैसेस कैन बी हैजार्डस टू योर हेल्थ, जो इसमें से गैसेस निकलती हैं वो हेल्थ को नुकसान पहुंचा सकती हैं। वेल्डिंग कैन कॉज फायर और एक्सप्लोजन, जो अगर आप वेल्डिंग कर रहे हैं अगर वहाँ पे कोई फ्लेमेबल मटेरियल है तो वहाँ पे आग लग सकती है। आर्क रेस कैन बर्न आइज एंड स्किन, नॉइज कैन डैमेज हियरिंग, तो
ये सब सेफ्टी जो है मेंटेन रखनी पड़ती है हमको वाइल द टिक वेल्डिंग प्रोसेस. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द टिक वेल्डिंग. Hope you will like this video. So for more videos, please subscribe my channel, and thank you for watching.